अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो दोस्तों ये एक केमी की शेविंग मशीन है, पेन पॉकेट साइज़। तो ये अगर ख़राब हो जाए तो आप इसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं और किस तरीके से इसको खोल सकते हैं, ये जानने वाले हैं आप इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो को एंड तक लाजिम देखें। तो अगर आपके पास ये केमी की शेविंग मशीन है तो आप उसको बआसानी खुद ही रिपेयर कर सकते हैं बिना किसी टेक्नीशियन के। तो ये इसमें पीछे चार्जिंग पोर्ट है। तो यहाँ पे ये एक कैप आपको नज़र आ रही है, इसमें 2 स्क्रू लगे हुए हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये स्क्रू खोलने हैं। ये स्क्रू खोल के जब आप इस कैप को निकालेंगे तो मज़ीद मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि ये आपकी मशीन किस तरीके से खुलती है। तो ये था चार्जिंग स्पॉट, यहाँ पे चार्जिंग पिन्स रखी हुई हैं। तो इसको हमने खोल लिया। तो इसको खोलने के बाद हम इस मशीन को उठाएंगे। तो यहाँ से आप इसके सर्किट को थोड़ा आगे पुश करेंगे तो ये सिल्वर कवर इससे उठ जाएगा। तो ये सिल्वर कवर इसको निकालने के बाद आपको क्या करना है, आपको इस मशीन को 2 हिस्सों में खोलना है। वो किस तरीके से, तो ये लॉक सिस्टम पे जुड़ी हुई है। तो आप इसको थोड़ा प्रेशराइज़ करके इस तरह से खींचेंगे तो ये 2 हिस्सों में बँट जाएगी। इस तरीके से ये खुल जाएगी, इसमें कोई स्क्रू वगैरह नहीं है। तो इसको खोलने के बाद आप इस मशीन की सर्किट को चेक कर सकते हैं। इसकी बैटरी, ये इसकी मोटर है और इसमें ये प्लेट रखी हुई है जिसमें इसकी बैटरी है और यहाँ पीछे से चार्जिंग पोर्ट रखा हुआ है। तो आप इसको किस तरीके से खोल सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे ये इसकी 1.2 की बैटरी रखी हुई है और ये चार्जिंग पोर्ट है। तो आप इसको ओपन करके यहाँ पे इस बैटरी की साइड में मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ एक स्क्रू रखा हुआ है। तो आपको उस स्क्रू को ओपन करना है, खोलना है। इस स्क्रू को खोलने के बाद ये आपका सर्किट प्लेट जो है जिसमें बैटरी वगैरह रखा हुआ है ये बिल्कुल बआसानी खुल जाएगा। तो ये स्क्रू मैंने खोल लिया। अब आप जब इस मोटर को ऊपर उठाएंगे तो ये इसकी प्लेट जो जिसमें कीपैड भी रखा हुआ है ये खुद ब खुद बाहर आ जाएगी। तो ये यहाँ पे इसका कीपैड सिस्टम है ऑन ऑफ। तो आप जब इस मोटर को इस तरीके से उठाएंगे तो ये आपकी मुकम्मल प्लेट बाहर आपके हाथ में आ जाएगी। तो आप इसको अच्छे तरीके से चेक कर सकते हैं। कहीं पे अगर आपको कोई फॉल्ट नज़र आए तो आप इसको खुद ही रिपेयर कर सकते हैं। तो ये ताकि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये यहाँ से जो इसका चार्जिंग पोर्ट है, ये रेड लाइन, यहाँ से ये रेजिस्टेंस ब्लास्ट हो गए हैं, शायद ओवर चार्जिंग की वजह हो या कोई भी। तो इस सूरत में आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, बहुत ईजी है। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस तो ये पेपर रेजिस्टेंस है जो कि चेंज तो नहीं हो सकते। तो इस सूरत में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे बाईपास, इस लाइन को बाईपास करके जंपर लेना है। तो वो मैं जंपर भी आपको दिखाता हूँ। तो ये आपको एक छोटा सा तार का टुकड़ा लेना है। तो इसको दोनों तरफ से आप सोल्डरिंग कर लें। तो ये मैं इसको रांझन दिखा रहा हूँ। सोल्डरिंग करके आप इस लाइन को बाईपास कर लें। तो लाइन को बाईपास करने के बाद ये चार्जिंग लाइन जो है ना परफेक्टली ऑन हो जाएगी। तो ये हमने चेक किया तो ये हमारी मशीन बिल्कुल परफेक्टली चार्ज कर रही है। तो अभी मैं इसको फिट कर रहा हूँ। तो इसको उसी तरीके से अपने कवर में बिठा के ये स्क्रू लगा के आप इसको ऊपर ये कवर लगा के पुश करेंगे तो ये बंद हो गई। मज़ीद आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़, शुक्रिया।